One is the part 2 study about the activity 8.5. 8.3 is the topic air expands on heating. So we will learn about the heating of the air and how is it expand. So take a boiling tube, stretch a balloon tightly over the neck of the tube. So you have to take one tube and tightly over the balloon over the neck of the tube. So you can use a tape or थ्रेड टू मेक इट टाइट. सो एक बीकर लेना है आपने, तो उसमें हॉट वाटर लेना है एंड इंसर्ट द बॉइलिंग ट्यूब विद द बैलून इन द हॉट वाटर. सो आपने फिर बाद में 2-3 मिनट बाद ऑब्जर्व करना है कि ये बैलून का शेप क्या होगा. ऑब्वियसली हॉट वाटर है तो बैलून का शेप फूल जाएगा, दैट्स मीन्स बैलून एक्सपांड होने लगेगा बिकॉज जो हॉट वाटर की स्टेम है वो इसके अंदर फिल हो जाएगी. देन नेक्स्ट वन इज़ द यू हैव टू टेक अनदर बीकर विद द आइस वाटर. तो इसमें भी आपने बॉइलिंग ट्यूब इंसर्ट करोगे तो क्या देखोगे, बैलून विद द बैलून ये जो बैलून है वो क्या होगा, श्रिंक होगा बिकॉज जो कंडेंसेशन मेथड के वजह से इसके अंदर की जो वेपर्स है वो क्या होगी, वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी. सो दीज आर द activity, this is the activity for the expanding of the air on heating. Then next one is the another one example activity. There you have to take one stick and balancing with the center thread with the two paper packets. सो ये पेपर पैकेट्स आपको इन्वर्टेड साइड में रखना है, दैट्स मीन्स ओपनिंग साइड इज द बिलो ऑफ दैट. सो यू हैव टू कीप वन कैंडल बिलो वन पेपर बैग. तो जब आप ये पेपर बैग के नीचे कैंडल रखोगे तो वो क्या होगा, धीरे धीरे राइजेस होने लगेगा. तो इसका रीज़न क्या है, जो एयर है वो क्या है, गर्म होती जा रही है. किसके वजह से, कैंडल की वजह से. कैंडल की वजह से जो एयर है वो गर्म होती जा रही है और वो इसके अंदर फील होती है. तो इसके वजह से ये पेपर बैग क्या हो रही है, धीरे धीरे राइजेस हो रही है. तो इसका रीज़न ये है कि जो वार्म एयर है वो हमेशा हल्की रहती है इन केस ऑफ द कोल्ड एयर. कोल्ड एयर से वार्म एयर हमेशा हल्की होती है. सो ये रीज़न, इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है, आप लोगों ने देखा होगा नाइट में जो कैंडल्स वाले बैलून्स रहते हैं, हॉट एयर बैलून्स, तो वो एयर में बहुत देर तक राइजेस रहते हैं बिकॉज ऑफ द वार्म एयर. ओके. देन विंड करेंट्स आर जनरेटेड ड्यू टू अनइवन हीटिंग ऑन द अर्थ. जो विंड करंट है ये फ्लो होते रहते हैं. विंड करंट मतलब हवा का बार बार चलते रहना. तो ये किस वजह से होता है, बिकॉज ऑफ द हीटिंग ऑफ द अर्थ. तो जो हीट होती है अर्थ की, तो वो निकलने के वजह से यहाँ पर विंड करंट फ्लो होता रहता है. अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स. तो ये अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड पोल्स में, जैसे दो पोल्स के साइड में क्या है, कोल्डर रीजन्स है, नॉर्थ एंड साउथ पोल के साइड में कोल्डर रीजन्स है एंड बिटवीन ऑफ द दिस सेंटर इज द इक्वेटर. सो इक्वेटर साइड में क्या होता है, हमेशा वार्म एयर चलती रहती है. तो ये वार्म एयर जो रहती है वो अपराइजेस होती है, मतलब ऊपर उड़ती रहती है बिकॉज इट इज़ लाइटर देन द कोल्ड एयर. सो ये कोल्ड एयर फिर वहाँ पर स्पेस लेने लगती है. तो ये पूरा सर्कुलेशन हमेशा चलता रहता है. सो यू कैन डिटरमाइन विद द हेल्प ऑफ दिस पिक्चर. एंड अनदर वन इज़ द अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर. तो ये आपने पहले ही 4th चैप्टर में ही लर्न कर चुके हो अबाउट द सी ब्रीज एंड द लैंड ब्रीज. तो क्या होता है, लैंड ब्रीज क्यों होता है, लैंड बहुत जल्दी गर्म होती है अकॉर्डिंग टू सी के. तो यहाँ पर जो सी में जो एयर रहती है वो कैसी रहती है, कोल्ड रहती है, और लैंड की एयर जल्दी से अपराइजेस होती है और वहाँ पे प्लेस पर सी के थ्रू जो ब्रीज होता है वो वहाँ पर प्लेस लेने लगती है. सो यहाँ पर द मॉनसून विंड्स कैरी वाटर एंड इट रेन्स. सो यहाँ से सी या ओशियन से जो रेन्स एयर्स चलती है तो वो क्या लेकर आती है, वाटर. इट कैरीज वाटर एंड इसकी वजह से रेन्स होते हैं. और ये रेन्स हजार्डस भी रहती है और हेल्पफुल भी रहती है. तो इसके बारे में इसके एग्जाम्पल्स हैं साइक्लोन्स एंड थंडरस्टॉर्म्स.